हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस आज हमको एक है ना बॉटल रॉकेट बनाने वाले हैं। इसमें एक बॉटल चाहिए और एक परफ्यूम चाहिए। कोई भी परफ्यूम चलेगा और बॉटल के एक शेप करना है अंदर। और फिर गाइस इसमें क्या करने का है कि वो परफ्यूम इसमें ना वो डालने का है। तो गाइस मैं आपको डायरेक्ट पूरी प्रोसेस बताऊँगी। तो गाइस ये परफ्यूम ये पूरा निकल पूरा का पूरा, इसको कुछ भी लेना नहीं पड़ेगा परफ्यूम बस फिर ये बंद करने का है। Yeah.